नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल ऑल सेलर पॉइंट में। दोस्तों बने रहिए आप हमारे इस वीडियो के साथ, क्योंकि महिंद्रा अर्जुन भारी भरकम ट्रैक्टर जो कि बिकाऊ है बहुत ही लो प्राइस में। अगर आप हमारे YouTube चैनल पर नए आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा प्रेस कीजिए हमारे बेल आइकन को। दोस्तों ये अर्जुन जो आप ट्रैक्टर स्क्रीन पर देख रहे हैं, हम इसी की बात कर रहे हैं। दोस्तों यह ट्रैक्टर बिकाऊ है। और लोकेशन की बात करते हैं, लोकेशन ये आपको मिल जाता है पंजाब में। पंजाब का लोकेशन है, देख सकते हैं पंजाब का नंबर है ये, तो पंजाब में ये आपको मिलेगा। दोस्तों इस ट्रैक्टर की बात करते हैं। ट्रैक्टर जो है ये आपको 3 सिलेंडर में मिल जाता है, बोले तो 3 पिस्टन में मिल जाता है, जो कि काफ़ी बढ़िया और अच्छी कंडीशन के साथ है। और दोस्तों इसमें डबल क्लच आपको मिल जाते हैं, 5 गियर्स आपको मिल जाते हैं, एक पावर बैटरी बढ़िया कंडीशन के साथ आपको मिल जाती है। दोस्तों ये आपको सेल्फ स्टार्टर मिलता है, जो कि आप देख पा रहे हैं। टायर की बात करते हैं तो टायर इसके जो है काफ़ी बड़े, और किसानी के लिए ये ट्रैक्टर बहुत ही अच्छा है। और इसमें लाइट आपको मिलती है जो कि बहुत अच्छी है। और इसे आप खरीदना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में आप नंबर दीजिए, मैं आपसे संपर्क करके आपको ये ट्रैक्टर दिलाऊंगा। दोस्तों इस ट्रैक्टर के मालिक ने इसकी जो कीमत रखी है वो है 2,64,000 रुपये में यह ट्रैक्टर आपको मिलेगा। इस ट्रैक्टर में आपको कोई भी विवाद देखने को नहीं मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, कागज़ जो है कागज़ एकदम ओके हैं, एकदम कागज़ तैयार हैं। और बीमा जो है 2 साल का भी इसका बीमा है, जो कि आप का मालिक से बात करके और इसके पूरे कागज़ देख सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा है। तो दोस्तों अगर आप हमारे YouTube चैनल के माध्यम से अपना कोई भी वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड करवाना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में अपना नंबर दीजिए और आप बताइए आपका कौन साधन है जो आप हमारा वीडियो अपलोड करवाना चाहते हैं। आपको प्रोसेस करना होगा कि आप अपनी वीडियो को हमारे व्हाट्सएप पर बना के भेजनी होगी। मैं आपसे संपर्क करके और प्राइस वाइज जान के आपका वीडियो अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर दूंगा। तो दोस्तों जैसा कि आप ट्रैक्टर देख रहे हैं, जो कि बहुत ही अच्छी कंडीशन और बहुत ही अच्छी लोकेशन के साथ है। कीमत जो है इसकी बहुत कम है, मात्र 2,64,000 रुपये में, जो कि इसके मालिक ने इसकी दाम रखी है। मालिक का नाम है रघुराज, जो इसको बेचना चाहते हैं, पंजाब के रहने वाले। जी हाँ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि वीडियो देखने से आपको पूरी जानकारी मिल जाती है। वीडियो को स्किप करते हुए आप पूरी जानकारी अच्छे से नहीं ले पाते हैं। तो जिस किसी को भी यह ट्रैक्टर लेना है, कमेंट बॉक्स में अपना नंबर दीजिए, मैं आपसे संपर्क करके ये ट्रैक्टर उनको दिलाऊंगा। जी हाँ दोस्तों तब तक के लिए इस वीडियो से मैं अलविदा चाहूँगा। मिलते हैं किसी अन्य वीडियो के साथ, अन्य ट्रैक्टर के साथ। तब तक के लिए दोस्तों मैं आपसे धन्यवाद। जय हिंद।